हर घंटे रोज 1 मिनट में जीएफजी के फैक्ट रोज। आज बात होगी अरबी लेखकों की। सबसे पहले बात करते हैं अल बरूनी की। यह महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। इसने किताब उल हिंद या तहकीक ए हिंद भारत की खोज नामक पुस्तक जो है लिखी है। अगला नंबर है आपका इब्न बतूता का। इसने जो है अरबी भाषा में रहला नामक यात्रा वृत्तांत लिखा है। इसकी विद्वता से प्रसन्न होकर सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक ने इसे दिल्ली का काजी या न्यायाधीश भी नियुक्त किया था। अगला है आपका तारानाथ अन्य लेखकों में। इसने जो है कंग्यूर तथा तंग्यूर नामक ग्रंथ की रचना की है। नेक्स्ट आपका मार्को पोलो। यह 13वीं शताब्दी के अंत में पांड्य देश की यात्रा पर आया था।